साथियों, नव वर्ष के शुभ अवसर पर आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं, प्रणाम। आज मैं आपके बीच में डॉक्टर यदुराम, कृषि बागवानी विशेषज्ञ। मेरा उद्देश्य आपको शास्त्रों में वर्णित जड़ी बूटियों से क्या लाभ है, उसके बारे में आपको बीच बीच में जानकारी देना, जिससे आप इसका लाभ उठा सकें और रोगों से मुक्ति पा सकें। तो साथियों, आज मैं आपके बीच में एक आलू जैसा कंद होता है, जिसे आपको इंग्लिश में डायस्कोरिया बल्बिफेरा कहते हैं और इसका हिंदी में नाम है गेंठी, बराहीकंद, अगीता, बरहीकंद इत्यादि नामों से इसको बोलते हैं। ये येयर याम भी, रतालू भी बोलते हैं इसको। ये हवा में पैदा होने वाला आलू के समान है। ये जिसकी पौधे की लता होती है और लता में ही ऊपर की तरफ जो है आलू जैसा ये कंद का फॉर्मेशन होता है और ज़मीन के अंदर भी बनता है। तो ज़मीन के अंदर और ऊपर दोनों जगहों पर ये बंद करता है। ये अत्यंत ही गुणकारी है। उत्तराखंड में ये जो पुराने हमारे लोग थे, इसका बहुत उपयोग करते थे। यह फसल धीरे धीरे प्रायः लुप्त होती जा रही है, लेकिन इसके इतने गुण हैं, गुणकारी पौधा है कि इसको पुनः से उगाने की ज़रूरत है और लोगों को इससे फ़ायदा पहुंचाना हम सबका कर्तव्य है। तो साथियों, यह इसकी तासीर जो है गर्म और औषधि गुणों से संपन्न है। यह भारत में उड़ीसा, केरल, तमिलनाडु, उत्तराखंड में लगभग 2000 मीटर की ऊंचाई पर पाए जाने वाला पौधा है। यह इसकी फसल जो है अक्टूबर-नवंबर में आपको बाज़ार में उपलब्ध हो जाती है। इसको भूनकर खाने से आपकी खांसी, यह एक अचूक औषधि है, खांसी ठीक हो जाती है और त्वचा रोगों में फ़ायदा करता है। इसकी बेल जो हवा में लगती है और आलू की तरह फसल का कंद होता है। ये ग्लूकोज का स्तर धीरे धीरे बढ़ाता है और कोलेस्ट्रॉल को भी धीरे धीरे कम करता है और इसमें विटामिन बी की मात्रा पाई जाती है, जिससे बेरी नाम का जो रोग होता है, शरीर में कंपन होना, कमजोरी होना, हृदय में कमजोरी होना, इन सब बीमारियों में, त्वचा रोगों में ये अत्यंत ही कारगर है। इसमें मिनरल की मात्रा, कॉपर, आयरन और पोटास की मात्रा और मैग्नीज की मात्रा पाई जाती है। यह ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल करता है और इसकी कंद, पत्तियों और टहनियों का लेप बना करके अगर फोड़े फुंसी के ऊपर लगाया जाए तो फोड़ा फुंसी ठीक हो जाता है। इसके तना और पत्तियों के अर्क में घाव भरने की क्षमता होती है और इसकी अर्क में कैंसर की कोशिकाओं को मारने की भी क्षमता होती है। अतः यह कैंसर के लिए भी अत्यंत उपयोगी है और जिससे कैंसर बीमारी में लाभ मिलता है। यह बवासीर में भी लाभदायक है। इसमें एस्टेरॉयड की मात्रा पाई जाती है, जिससे एस्टेरॉयड हार्मोन और सेक्स हार्मोन बनाने के काम आता है। यह एंटीऑक्सीडेंट इसमें भरपूर मात्रा में पाई जाता है, जिससे आपको इम्यूनिटी बूस्टर का काम करता है और जिन बंधु साथी शराब पीते हैं, आदत पड़ी हुई है, उनके शरीर में जो थायमीन को ठीक से अवशोषण की नहीं हो पाता, थायमीन का अवशोषण सही तरीके से नहीं हो पाता, तो इसके कंद को खाने से
इसमें अत्यंत लाभ होता है और जो आपका थायमीन का अवशोषण होने लगता है। इसकी आप जिस प्रकार से आलू की सब्ज़ी बनाते हैं उस प्रकार से इसकी सब्ज़ी भी बना करके खा सकते हैं और भून करके अगर खाएं तो अत्यंत ही लाभ होगा। इन्हीं सब